डियर स्टूडेंट्स, एज यू माइट हैव वॉच द टाइटल हियर, द टाइटल इज एनिमल एलिमेंट्री स्कूल क्लासरूम इन असलम. वेरी गुड मॉर्निंग टू एवरी वन. एंड रिटन बाय स्टीफन स्पेंडर. येस्टरडे एज आई हैव क्लियर टू यू पीपल एंड इज एन इंडेफिनिट आर्टिकल हियर. एलिमेंट्री इज एट्थ क्लास अप टू एट्थ क्लास स्कूल विच इज बेस्ड ऑन अप टू एट्थ स्टैंडर्ड ओनली. स्कूल क्लासरूम, क्लासरूम इन अ स्कूल एंड इन विच प्लेस इन अ स्लम एरिया. Means I have told you yesterday what actually a slum is. Hovel, slum means hovel or a shanty town, that is called a slum area. So about the poet also, yesterday we have gone through that Stephen Spender, time period is 1909 to 1995, was an English poet and an essayist. He felt left University College Oxford without socialist and pacifist. As yesterday I have done clear to you that pacifist a person who believes in peace. Books by Spender include poems of dedication, The Edge of Being, The Creative Element, The Struggle of the Modern and an autobiography, and the name is World Within World. In an elementary school classroom in a slum, he has concentrated on themes of number one is social injustice and number two class inequalities. So could you please repeat once again which two themes have been discussed here in this poem? Hurry up, let me check how many of you have kept remembered from yesterday. Social injustice and class inequality. Very good. All of you just have to learn it, that this poem is based on these two themes, social injustice and class inequality. Bachi, some of you are not having mentioned your registration number and stream as I am watching the comment section. Students who haven't mentioned their registration number and stream, they must rename their ID today, okay? मुझे बार बार ये बोलना पड़ता है, लेकिन कई बच्चे अभी भी अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और स्ट्रीम के साथ एंटर नहीं कर रहे हैं. बिकॉज डियर, एज यू नो, आर्ट्स, कॉमर्स एंड साइंस ऑल द आर जॉइनिंग द क्लास इंग्लिश एज इट इज कंपलसरी सब्जेक्ट. तो आई इट इज यू कैन से डिफिकल्टी फॉर मी टू फाइंड आउट विच स्टूडेंट इज फ्रॉम विच स्ट्रीम एज यू हैवंट टॉट बाई मीन प्लस वन क्लास इवन. तो अभी आप सभी बच्चे इस ध्यान रखें, जितने बच्चों ने ऐप को ज्वाइन किया हुआ है वो अपनी स्ट्रीम और रजिस्ट्रेशन नंबर बीच में जरूर ऐड कर दें, और जिसको नहीं करना आ रहा है वो अपने फ्रेंड से हेल्प ले लें. सो टू क्लास थीम्स वी हैव डिस्कस्ड हियर, सोशल इनजस्टिस नंबर वन, नंबर टू इज क्लास इनइक्वलिटीज. बिफोर यू रीड, दे वांट टू आस्क अस अ क्वेश्चन, हैव यू एवर विजिटेड और सीन इन एलिमेंट्री स्कूल इन असलम. सो वी कैन से येस वी हैव विजिटेड, और इफ यू हैवंट विजिटेड इन रियल, सो वी कैन इमेजिन हाउ डज एक्चुअली दैट स्कूल लुक लाइक. What does it look like? That yesterday also we have studied poor and unhygienic, lack of infrastructure and other lack of basic amenities, you can say that seems to be. Now the very first stanza that yesterday we have studied, far far from gusty waves, which poetic device I have told you for far far? Repeat it quickly. Very good. It was repetition. Far far is repetition. Far far means here distance, far far. So far far, repetition it is. Far far from gusty waves, these children's faces. Gusty, I have told you, gusty means here strong waves, or you can say breezy waves, strong or breezy waves. Far far from gusty waves, these children's faces, these children, which children they're talking about here? Children who are sitting in an elementary school classroom. These children have been discussed here. These children's faces like rootless weeds. Like which poetic device it is like? Yes, very good. Simile. Like rootless weeds. Weeds, I have told you, unwanted plants. Yeah, very good. Weeds means unwanted plants. So the children who are sitting in elementary school classroom, their hair were discussed as, or they are being discussed here like unwanted प्लांट्स. जैसे अनवॉन्टेड प्लांट्स होते हैं, उनकी कोई जरूरत नहीं होती है, उनको फेंक दिया जाता है ना उखाड़ कर. तो इन द सेम मैनर, चिल्ड्रेन हु आर स्टडिंग देयर इन एलिमेंट्री स्कूल क्लासरूम, दे आर ट्रीटेड एज अनवॉन्टेड. द हेयर टर्न राउंड देयर पैलर, देयर हेयर
आर बींग स्कैटर्ड, जो उनके बाल हैं वो स्कैटर्ड हैं बिल्कुल उनकी फिजिक पे, उनके हेड पे, अराउंड देयर पैलर. पैलर मीन्स आई हैव टोल्ड यू पेल बॉडी विच शोज वीकनेस. यस वेरी गुड, पेल बॉडी और वीकनेस. द हेयर टॉर्न राउंड देयर पैलर. After that, Stephen Spender started mentioning some particular children who were sitting there in the class. The very first child that he has mentioned here was the tall girl. And how she was sitting? The tall girl with her way down head. She has her head down. उसने अपना जो head है वो down किया हुआ था. And what kind of head it was? Way down head. Burden. And I have told you one more thing yesterday. Pained of being poor. And it shows pain of being poor. So that burden that tall girl was having, burden of being poor. The tall girl with her way down head. After that, he has mentioned one boy, the paper seeming boy. Which poetic device it is? The paper seeming boy. Yeah, very good metaphor. As the boy is being compared with the paper. And both are different things, but compared with each other, with having similar qualities, so that was why it is called metaphor. So the paper seeming boy, otherwise what it represents, what feature? Yeah, very good. Skinny, or you can say slim. No, insecurity, hunger to aage aayega. Abhi paper seeming boy jo represent kar raha hai, that is thin, skinny, or slim. With rat size. After that, they have mentioned here with rat size, which is metaphor here. And rat size shows two things. As yesterday I have told you, rat size shows two things. The very first thing is hunger, and the second one is here insecurity. These two things, the hunger and the insecurity. So, जैसे रैट जो है ये दो चीजें शो करता है, हंगर और इनसिक्योरिटी. इन द सेम मैनर the children who were sitting there were showing these two things. And he has mentioned that boy whose eyes were looking like a rat means it looks that he was hungry and he felt insecure. This stunted unlucky here, stunted I have told you yesterday also, stunted means you are underdeveloped, very good. The stunted unlucky here. Unlucky, why he is called unlucky? Because he has inherited. What he has inherited? Hair means successor. Yeah, definitely disorder, bonds disorder. As it is mentioned in the next line, of twisted bonds. Means he has inherited disease of twisted bonds from his parents. So that was why he is called, he has been called here unlucky. Reciting a father's gnarled disease. And what he was doing, reciting means here repeating. He was repeating father's gnarled means rough disease. So means he was having the same disease which his parents were having. That was why he is called unlucky. Okay, next. His lesson from his desk. So he was sitting there and he was trying to read his lesson while sitting on his desk. Next. At back of the dim class, one unnoted, sweet and young. Now, one boy has been mentioned here by the poet who was sitting at the back in the dim class due to the, you can say, lack of good facility. The class was dim, or it was not whitewashed properly. That was why it was dim. And one unnoted, he was not noted by anyone except the poet, and he was looking very cute, sweet and young he was, and his eyes live in a dream. Whosoever, whenever will watch him, it looks like as his eyes were building a kind of dream. And what kind of dream he was building? Of squirrel's game. He wants to play a game, and the game is known as squirrel's game. And where he is playing? In a tree room. Yeah, in a tree room it was. What kind of a tree room it is? A room in a tree built by a squirrel. That is called here tree room. Other than this means here, instead of sitting in the same class and having the study or having his lesson, he wants to go outside and want to play the same game played by a squirrel in a tree room. Now, is the first stanza clear to all of you?
Is there any doubt from the first stanza? You can ask the question. Otherwise, I will proceed further. The students who are saying no can ask the question wherever they are having problem. Otherwise, I have repeated it twice today. Yesterday also, we have studied it. Okay, if you just want to have a quick look of, or you can say quick glance of the summary of the first stanza, then I can go through what is being discussed in the first stanza. Poet Stephen Spender told us that the children who were sitting in the elementary school classroom, they were very far from the strong or basic facilities which others are getting, and while looking these children's faces, it looks as they are unwanted, like unwanted plants are being thrown and uprooted by the people. In the same manner, these children look discarded, and while looking into their physique, their hair are being scattered on their pale body. It looks they are very weak. Then poet started mentioning some children who were sitting in the class, like one girl who was tall. She was having her head down due to the pain of being poor. Then he has mentioned one boy who was very skinny and compared with the paper, and his eyes were looking like a rat, which is showing two things. Number one is hunger, and second is insecurity. After that, he has mentioned some children who were inheriting the same disease of their parents, and the disease was of twisted bones, and it was rough disease which they are repeating from their parents. They were sitting there and wanted to read their lesson while sitting on their desk. And in the last, what we have studied, poet has watched one boy who was sitting at the last in the on the bench, and the class was looking dim. He was very cute and young. While looking at him, it looks that he was kind of building a kind of dream, like of a squirrel game. He wanted to play outside as squirrel was playing. Other than this means, other than reading that chapter, I think now all of you have got understood it. Now let us start second one, second stanza. सोअर क्रीम वॉल्स. डियर स्टूडेंट्स, एज यू नो, सोअर, सोअर को हिंदी में तो हम खट्टा बोलते हैं, लेकिन अब यहाँ खट्टी दीवारें का मतलब ये नहीं है कि हम उसको चाटेंगे. खट्टी दीवारें का मतलब यहाँ पे अनप्लेजेंट. सोअर, सोअर क्रीम वॉल्स मीन्स यार अनप्लेजेंट. अनप्लेजेंट मीन्स विच इज नॉट प्लेजेंट, जो अच्छी ना लगती हो. तो ऑन सोअर क्रीम वॉल्स डोनेशंस शेक्सपियर सेड. यू माइट हैव सीन ना इन सम स्कूल्स और इन सम टेम्पल्स और मोस्क और गुरुद्वारा, पीपल यूजली डोनेट, डोनेट सम थिंग्स. और यूजली लोग जो है डोनेट करते हैं, चीजों को देते हैं डोनेशंस के फॉर्म में. तो यहाँ पे स्कूल में भी डोनेशंस दी गई हैं. तो कौन सी डोनेशंस हैं देखते हैं. शेक्सपियर्स हेड. हु इज शेक्सपियर? अ वेल नोन इंग्लिश प्ले राइट. इंग्लिश प्ले राइट हैं, बड़े फेमस प्ले राइट हैं इंग्लिश के. तो शेक्सपियर हेड का मतलब यहाँ पे क्या है, पोर्ट्रेट. पोर्ट्रेट दिया गया है उनका, ये नहीं कि शेक्सपियर के हेड को काट के लागे लाए हैं वहां पे. शेक्सपियर हेड मीन शेक्सपियर पोर्ट्रेट. क्लाउडलेस एट डॉन. क्लाउडलेस मीन्स विदाउट क्लाउड्स. डॉन, डॉन कौन सा पीरियड होता है, अर्ली मॉर्निंग और लेट इवनिंग? जल्दी बताओ किसको पता है. डॉन अर्ली मॉर्निंग होता है कि लेट इवनिंग? ओके, नूर इज मेंशनिंग मॉर्निंग. अर्ली मॉर्निंग, मॉर्निंग, मॉर्निंग. ओके, लेट मी चेक हु विल गेट द राइट आंसर. ओके, वन इज मेंशनिंग इवनिंग, वन इज मेंशनिंग लेट इवनिंग. अच्छा, अगर हम इसको डॉन को अर्ली मॉर्निंग कहते हैं, तो लेट इवनिंग को क्या कहते हैं फिर? स्पेलिंग मिस्टेक्स इज द. ओके ओके, सम ऑफ द स्टूडेंट्स आर मेंशनिंग. या राइट, वेरी गुड. Early morning is dawn, D-A-W-N, and the late evening is dusk. Very good. So early morning does not mean, आप जैसे कई बच्चे जो हैं early morning कितने बजे उठते हैं, 7 o'clock early morning नहीं कहेंगे कि सर हम तो 7 बजे उठ जाते हैं, वो early morning नहीं है कि सर स्कूल तो खुलते नहीं है तो हम 7 बजे 8 बजे उठते हैं early morning. No, early morning जरा बताइए wild guess में कितना time होता है early morning का, देखता हूँ किसको पता है early morning क्या होता है. ओके, सम ऑफ द स्टूडेंट्स आर मेंशनिंग 4 or 5, या दैट्स कॉल्ड अर्ली मॉर्निंग. 4 or 4:30 or 5, इन बिटवीन, बिफोर 5, दैट इज कॉल्ड अर्ली मॉर्निंग. सो यू ऑल ऑफ यू शुड ट्राई टू गेट अप अर्ली इन द मॉर्निंग, है ना. ओके, सो नाउ लेट्स कम टू द पॉइंट. शेक्सपियर्स हेड हैज बीन गिवन डोनेटेड और हैड बीन गिवन बाय द पीपल इन दैट क्लास.
क्लाउडलेस एट डॉन, जैसे जैसे अर्ली मॉर्निंग में बिल्कुल क्लाउडलेस होता है ना आसमान, मैं अब इसकी बताता हूँ रिलेशन कैसे किया है शेक्सपियर के हेड के साथ। सिविलाइज्ड डॉम राइडिंग ऑल सिटीज, ये सिविलाइज्ड डॉम राइडिंग ऑल सिटीज इज अ कंपैरिजन विद द शेक्सपियर्स हेड, तो दैट इज कॉल्ड मेटाफॉर, तो ये मेटाफॉर होगा। अब देखिए जो जो अर्ली मॉर्निंग का टाइम होता है, आपने देखा होगा जो जो सन है वो सेमी सर्कल की तरह से जो है वो दिखाई देता है आसमान में, जब वो हॉरिजॉन से उग्रा होता है तो इस तरह से शेप में वो निकलता है बाहर अर्ली मॉर्निंग में। तो जो शेक्सपियर का हेड है, शेक्सपियर का जो सिर है वो ऊपर से बाल्ड है। बाल्ड क्या होता है? विदाउट हेयर, जिसके जिसके बाल नहीं होते हैं। तो शेक्सपियर का हेड भी जो है वो बाल्ड है, तो उसकी पोर्ट्रेट को देखकर, ऐसे बाल्ड पोर्ट्रेट को देखकर ऐसे लग रहा है जैसे वो क्या है, क्लाउडलेस एट डॉन है, अर्ली मॉर्निंग का टाइम दिख रहा है उसके पोर्ट्रेट से। तो सिविलाइज्ड डॉम राइडिंग ऑल सिटीज, जो कि सिविलाइज्ड डॉम की तरह लग रहा है। डोम क्या होता है? डोम आपने देखा होगा मंदिरों के ऊपर लगा होता है ना, ऐसे गुंबद लगा होता है, मंदिरों के ऊपर भी होता है, गुरुद्वारे के ऊपर भी होता है, ऐसे सेमी सर्कल के टाइप में। तो उसके साथ इसको कंपेयर किया गया है, दैट इज व्हाई इट्स कॉल्ड मेटाफॉर। आई एम रिपीटिंग वंस अगेन, शेक्सपियर हैड क्लाउडलेस एट डॉन एंड लुक्स लाइक सिविलाइज्ड डोम राइडिंग ऑल सिटीज, सो दैट इज कंपेरिजन, दैट्स व्हाई इट्स कॉल्ड मेटाफॉर। ऑन सोवर क्रीम वॉल्स, दैट इज ऑल्सो मेटाफॉर, ये भी मेटाफॉर है जो कि कंपेयर किया गया है उसकी कंडीशन को। बेल्ड फ्लारी टार्लीज वैली, अब विच वैली इट इज, द वैलीज नेम इज, हाँ डेफिनेटली यू कैन से टार्लीज वैली, टार्लीज वैली वैलीज मीनिंग इज गिवन देयर इन द ग्लॉसरी, आप देख सकते हो टार्लीज वैली क्या है, पर्टेनिंग टू द टायरोल एंड ऑस्ट्रियन अल्पाइन प्रोविंस, ये प्रोविंस क्या होता है, रीजन एरिया, तो ये एक ऑस्ट्रियन अल्पाइन रीजन है उसका नाम है ये टार्लीज वैली। तो ये टार्लीज वैली क्यों मेंशन की गई है, क्योंकि टार्लीज वैली की पिक्चर भी वहां पे दी गई है डोनेशन में, जो कि कैसी है ये वैली, फुल विद फ्लावर्स, जो कि पूरी की पूरी भरी पड़ी है फूलों से, बेल्ड फ्लारी टार्लीज वैली। नाउ डियर स्टूडेंट्स, वन पोएटिक डिवाइस इज देयर एंड विच पोएटिक डिवाइस हैज बीन डिस्कस्ड हियर, द पोएटिक डिवाइस इज एजोनेंस, एजोनेंस, AWSONENCE, एजोनेंस। एजोनेंस कैसे हैं, जब भी डियर स्टूडेंट्स AEIOU, जब भी वॉल के ऊपर स्ट्रेस दी गई होगी यानी कि एम्फसिस किया गया होगा, तो वो पोएटिक डिवाइसेस जो है एजोनेंस कहलाएगी। और इसके कॉन्ट्रेरी, जब भी कॉन्सोनेंट के ऊपर, कॉन्सोनेंट्स के ऊपर स्ट्रेस होगा तो वो पोएटिक डिवाइस कौन सी हो जाएगी, कॉन्जोनेंस, तो वो कॉन्जोनेंस कहलाएगी। तो आप में से कोई मुझे बता सकता है बेल्ड फ्लारी टायरलीज वैली में किसके ऊपर स्ट्रेस दिया गया है, हरी अप टेक अ वाइल्ड गेस, बेल्ड फ्लारी टायरलीज वैली में किस के ऊपर स्ट्रेस है? यस वेरी गुड, सम स्टूडेंट्स हैव आइडेंटिफाइड इजीली, द स्ट्रेस इज बीइंग गिवन ऑन ई, या ई वॉल जो है उसके ऊपर स्ट्रेस दी गई है, जैसे आप देख सकते हो बेल्ड में भी ट्वाइस है यहाँ पे, और फ्लारी में फिर है, और उसके बाद टार्लीज में है, फिर वैली में भी है, तो ये एजोनेंस पोएटिक डिवाइस कहलाएगी। नाउ नेक्स्ट आगे चलते हैं, एक तो डोनेशन शेक्सपियर की हेड हो गई, जो कि एक पिक्चर लग रही है ब्यूटीफुल मॉर्निंग की, और उसके बाद टार्लीज वैली की पिक्चर डोनेट की गई है। ओपन हैंडेड मैप अवॉर्डिंग द वर्ल्ड इट्स वर्ल्ड, तो एक वर्ल्ड मैप का पूरा विश्व का जो मानचित्र है वो भी बच्चों को गिफ्ट दिया गया है। एंड येट फॉर दीज चिल्ड्रेन दीज विंडोज नॉट दिस मैप देयर वर्ल्ड, लेकिन फिर भी पोएट स्टीफन स्पेंडर क्या बोल रहे हैं, इवन देन दीज थिंग्स हैव बीन गिवन टू द चिल्ड्रेन बट फॉर दीज चिल्ड्रेन, क्या बोला है पोएट ने, दीज विंडोज नॉट दिस मैप, means he is trying to give emphasis that this map is not the world for them, ye map jo lage hai na world map jo gift diye hain, this is not the real world for the children, to bachcho ke liye fir real world kya hai, the real world is the window, why, because from that window only they will look the opportunities outside which is prevailing in the society, जो सोसाइटी में उनको अपॉर्चुनिटीज मिलने वाली हैं वो विंडो के थ्रू ही बाहर देखेंगे, यानी कि आउटर वर्ल्ड में देखेंगे, लेकिन अगर उनको चार दीवारी के अंदर कन्फाइन कर दिया जाएगा
उसी लैक ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर में, तो वो उनका वर्ल्ड नहीं है। तभी पोएट ने स्टीफन स्पेंडर ने एक एम्फसिस करते हुए कहा, फॉर दीज चिल्ड्रेन दीज विंडोज आर नॉट द रियल मैप, सॉरी द विंडोज आर द रियल मैप नॉट द मैप विच इज हैंगिंग देयर। जो मैप वहां पे टंगे हुए हैं वो मैप नहीं है इनकी, बल्कि इनके रियल मैप जो है इनकी विंडो है, जिससे देख के ये अपने फ्यूचर को चेंज करेंगे। आगे क्या उसने बोला, वेयर ऑल देयर फ्यूचर्स इज पेंटेड विद द फॉग। फॉग क्या होता है, फॉग किसको कहते हैं, हाँ धुंध। एनी सिनोनिम इंग्लिश में, किसी को और सिनोनिम पता है फॉग का, धुंध तो हिंदी में, वेरी गुड। नापप्रीत इज मेंशनिंग, कनिष्का आल्सो हैज मेंशन्ड मिस्ट, मिस्ट भी कहते हैं हम फॉग को, या वेरी गुड। तो यहाँ पे उसने क्या बोला, अब देखो, अब मुझे एक और क्वेश्चन बताइए, फॉग यानी कि मिस्ट जो है दैट इज सर्टेन और अनसर्टेन, सर्टेन होती है या अनसर्टेन होती है फॉग। हरमीत हैज मेंशन्ड फर्स्ट अनसर्टेन, या अनसर्टेन होती है ना, धुंध जो होती है वो अनसर्टेन होती है, वो पक्के टाइम के लिए नहीं रहती है, कभी आती है कभी चली जाती है कभी गायब हो जाती है। तो अगर इन बच्चों का फ्यूचर ऐसी फॉग से पेंट किया जाएगा तो उनका फ्यूचर कैसा हो जाएगा, फिर सर्टेन होगा, उनका फ्यूचर क्या हो जाएगा, अनसर्टेन यानी कि डेफिनेट नहीं होगा, फॉर्म नहीं होगा। तो दैट इज वाई पोएट हैज मेंशन्ड हियर कि इनका इस क्लासेस में ना फ्यूचर जो है वो पेंट से यानी कि फॉग से जो है वो पेंट किया जा रहा है, सो जो कि अनसर्टेन है। नाउ लास्ट टू लाइंस ऑफ द सेम स्टैंजा, अ नैरो स्ट्रीट सील्ड इन विद अ लेड स्काई, लेड स्काई, लेड स्काई मींस हियर डार्क फ्यूचर, लेड स्काई मींस हियर डार्क फ्यूचर, और यू कैन से ब्लैंक फ्यूचर, जहां पे उनका फ्यूचर जो है वो ब्लैंक है, डार्क है, दैट इज लेड फ्यूचर हियर। सो लेट अस फाइंड आउट द मीनिंग, अ नैरो स्ट्रीट सील्ड इन विद द लेड स्काई, नैरो आपको पता होता है हम टाइट को कहते हैं, संकीर्ण को कहते हैं, तो नैरो स्ट्रीट विद इन लेड स्काई इज ऑल्सो अ मेटाफॉर विच इज बींग कंपेयर्ड ऑफ विद देयर फ्यूचर। तो एक संकीर्ण सी गली है उनके लिए जो कि बिल्कुल उनके डार्क फ्यूचर को रिप्रेजेंट करती है। एंड द लास्ट लाइन इज फार फार फ्रॉम रिवर्स केव्स एंड स्टार्स ऑफ वर्ड्स, और ये बच्चे फिर वही लाइन उन्होंने रिपीट करी यहाँ पे कि द चिल्ड्रेन हु आर सिटिंग इन दिस एलिमेंट्री स्कूल क्लासरूम दे आर वेरी फार फ्रॉम द रिवर्स फ्रॉम द केव्स एंड फ्रॉम द स्टार्स ऑफ द वर्ड्स, और इनडायरेक्टली यू कैन से from the basic facilities which other peoples are getting and they are devoid of, और उनको उस चीजों से वंचित रखा गया है। तो चलिए, now let me conclude second passage once again, second stanza once again, what we have actually studied in the second stanza so that it may be clear to you. Poet Stephen Spender in the second stanza has cleared while mentioning that some of the donations were being given by the people, like the very first is Shakespeare's portrait, है ना? But the condition of the wall is not too good. अब देखिए, आपके कमरे की दीवार जो है बहुत ज्यादा उस पर अच्छा पॉइंट किया गया है, एक लाख रुपए का पेंट किया गया है ना, और उसके ऊपर आप एक फटी सी तस्वीर टांग दें तो वो बिल्कुल बुरी लगेगी। और उसी तरह से कॉन्ट्रेरी, अगर दीवारें जो हैं बिल्कुल फटी हैं, टूटी हुई हैं, स्मेल आ रही है, ब्रिक्स ईंटें भी दिख रही हैं, और उसके ऊपर आप एक लाख की पेंटिंग लगा दें तो वो भी क्या हो जाएगा, टोटली कॉन्ट्रास्टिंग हो जाएगा। तो इन द सेम मैनर पोएट वांट टू मेंशन दैट द कंडीशन ऑफ द वॉल्स आर नॉट टू गुड, बट इवन देन सम डोनेशंस हैव बीन हैंगिंग देयर, लाइक शेक्सपियर्स पोर्ट्रेट विच वॉज लुकिंग लाइक क्लाउडलेस एट डॉन, और सिविलाइज्ड डोम राइडिंग ऑल द सिटीज। एंड सेकेंड, द डोनेशन वॉज गिवन बाय द पीपल वॉज अ पिक्चर ऑफ अ टायरलेस वैली विच इज वेरी एनचेंटिंग अट्रैक्टिव and it is also sarcastic with the present situation of the class. Situation to class ki itni gandi hai, lekin picture itni sundar hai. After that, the picture of world map is being given, but the poet is telling that the real picture, the real world for the children is window, not the map which is hanging there, because the map which are hanging there has put their future in a limited manner, because their future is being painted in a fog manner or in an uncertainty there.
and in the last two lines he has told us that their future is totally sealed, totally blocked under the dark future, and they are very far, they are very distant from the rivers, from the caves and from the stars of the world, means from the basic facilities. So in the first two stanzas, dear students, I have repeated it twicely, and even then if you are having any query, you can freely ask now. You are having time to ask your questions. Hurry up students, you can ask the questions. Dear students, as capes, bache jo pani se ghira hua jo आइलैंड के पास का जो जगह होता है, टापू होता है, उसे हम केप कहते हैं. सराउंडेड विद द वाटर, दैट इज केप हियर. सील्ड ब्लॉक्ड को कहते हैं बच्चे, सील्ड मींस ब्लॉक्ड. आई होप ऑल ऑफ यू हैव मे बी गॉट द नोटिफिकेशन रिगार्डिंग समर वेकेशन. आपकी 31st of May तक क्लासेस ऐसे ही चलेंगी रेगुलर. आफ्टर दैट 10 days के लिए आपको हॉलीडेज मिलेंगी और उसके बाद फिर से क्लासेस आपकी बिगिन हो जाएंगी. तो अपना सभी बच्चे ध्यान भी रखें और साथ साथ में स्टडी भी करते जाएं. बेल्ड मींस हियर बच्चे मींस फुल ऑफ बेल्स, फुल ऑफ बेल्स, वहाँ पे रिंगिंग बेल्स बज रही हैं, फुल ऑफ फ्लावर्स हैं, मतलब एनचेंटिंग एटमोसफियर है, बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव एटमोसफियर है जो सबको अपनी तरफ खींचता है. सिचुएशन को कॉन्ट्रास्ट किया गया है वहाँ पे एलिमेंट्री स्कूल क्लासरूम की सिचुएशन से. इज देयर एनी अदर क्वेश्चन यू वुड लाइक टू आस्क? यू कैन आस्क क्विकली. नो नो क्वेश्चन यू वुड लाइक टू आस्क देन? ओके, तो बच्चे आपके लिए होमवर्क यही है. लेट्स स्काई बीच अनक्लियर स्काई, लेट्स स्काई अनक्लियर स्काई, और यू कैन से इनडायरेक्टली डार्क फ्यूचर. डार्क फ्यूचर उनके अंधकारमय भविष्य को शो करता है. Then it's very okay, dear. If you are not having any query to ask, what you will have to do as a homework, you have to revise first stanza, second stanza at home from BBC Compacta or Literary Companion or from internet, wherever you can. और इसकी exercise भी आप साथ में कर लें copy के ऊपर. और queries के लिए आपके answers और questions always welcomed हैं. और कल आपका test भी है, कल आपका Wednesday है, तो आपने थर्सडे है सॉरी, कल आपने टेस्ट की तैयारी रखें. आपका थर्ड लेवल का टेस्ट होगा, ठीक है, थर्ड लेवल का ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट होगा 10 to 10:35. 10 o'clock का आपका टेस्ट तो आज ही डाल दूंगा मैं आपका, लेकिन लिंक जो है टुमारो मैं देखूंगा कितने बच्चे जो क्लासेस रेगुलर लगा रहे हैं. और मैंने कल आपकी अटेंडेंस भी सेंड करी थी व्हाट्सएप ग्रुप में, और मैं देख रहा हूँ कौन बच्चे रेगुलरली क्लास और कितने परसेंट लगा रहे हैं. कुछ बच्चे तो सिर्फ 1% क्लास लगा के उसके बाद भाग जाते हैं. यू शुड बी रेगुलर फ्रॉम द बिगिनिंग अप टू एंड, ठीक है. फॉर्मेलिटी मत करें कि प्रेजेंट लगा के आप चले जाओ, क्योंकि ये आपकी अटेंडेंस बाद में फाइनल में काम आएंगी और आपकी असेसमेंट में भी बेनिफिट होगा इस चीज़ का. तो कल बच्चे सभी थर्ड लेवल की टेस्ट की तैयारी करें ऑब्जेक्टिव की. मैं आपके ग्रुप में डाल दूंगा ऑब्जेक्टिव टेस्ट पे, और 10 बजे आपका लिंक ओपन हो जाएगा, और 10:35 के बाद कोई भी बच्चा उसको सबमिट नहीं कर पाएगा, और ना ही मुझे व्हाट्सएप पे सेंड करेगा कि सर मैं लेट हो गया या टेक्निकल प्रॉब्लम हो गई. सो होपिंग ऑल ऑफ यू आर गेटिंग माई इंस्ट्रक्शंस. टिल देन स्टे सेफ एंड स्टे हैप्पी. गुड बाय ऑल ऑफ यू.